फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय चैनल नेम इज़ मॉम्स मैजिक। आज जो मैं आपको बताने वाली हूँ वो है मुल्तानी मिट्टी से रिलेटेड फेस पैक, जिसके द्वारा आप यूज़ करके इजीली आपके फेस को घर पर ही क्लीन कर सकते हैं। इससे आपका फेस जो है वो इंस्टेंटली ग्लो भी करने लगेगा और ये नेचुरल है, जिससे आपके फेस पे किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट या फिर आपको किसी केमिकल का यूज़ नहीं करना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं इसे कैसे करना है। ये स्पेशली मैं आपको बता दूं कि ये ऑयली स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मेरी स्किन भी ऑयली है और मैं खुद इसे ट्राई कर चुकी हूँ। ये मेरी स्किन पर बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। तो आइए देखते हैं इसे कैसे करना है। सबसे पहले हम इसके लिए एक बाउल लेंगे और उस बाउल के अंदर एक स्मॉल साइज़ की स्पून इसमें हम मुल्तानी मिट्टी को ऐड कर देंगे। हमने मुल्तानी मिट्टी डाल दी है। इसके बाद हम इसमें जो यूज़ कर रहे हैं वो है 1 स्लाइस ऑरेंज। ये हमने ऑरेंज की एक स्लाइस ले ली है। अब इस ऑरेंज को हम इसमें इसका जो रस है उसको डाल देंगे। आप चाहे तो ऑरेंज जूस का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे डायरेक्ट इसमें इसका जो जूस है उसको निकाल के डाल रही हूँ। आप इसको मशीन के द्वारा भी निकाल सकते हैं। ये देखिए, हमने इसे इसमें जूस डाल दिया है। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। ये देखिए, ये जो है हमारा फेस पैक तैयार हो गया है। मुल्तानी मिट्टी वैसे भी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है और इसमें हमने ऑरेंज जूस को ऐड किया है, जो कि ऑरेंज जूस भी आपकी स्किन को क्लीन करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहता है और इसमें विटामिन सी रहता है, जिससे आपकी स्किन जो है वो एकदम से ग्लो करने लगती है। तो ये था मेरा फर्स्ट फेस पैक, जो कि आप लगा के आप इसका रिज़ल्ट आप देख सकते हैं। जहाँ तक मेरा इसका तजुर्बा है वो बहुत ही अच्छा है। इसने जो मेरे स्किन पर जो इसके इफ़ेक्ट्स हैं वो बहुत ही अच्छे दिखाई दिए और मेरी जो स्किन है वो एकदम से ग्लो करने लगी थी। इसको आपको यूज़ करना पड़ेगा वीक में 2 बार, तो आपको इसके रिज़ल्ट अच्छे से नज़र आएंगे। और ऑयली स्किन के लिए ये नेचुरल चीज़ है, जिसके द्वारा आप आपकी ऑयल को कम कर सकते हैं। और जो हमारा सेकेंड फेस पैक है वो मैं आपको बताती हूँ। सेकेंड फेस पैक के लिए हमने 1 टेबल स्पून मुल्तानी मिट्टी ले लिया है। उसमें हम थोड़ा सा लेमन को स्क्वीज़ करेंगे, लेमन जूस को ऐड करेंगे। लेमन जूस भी अगेन विटामिन सी से भरपूर है और आपकी फेस पे जो डर्ट है और टैनिंग है और जितनी भी आपको प्रॉब्लम रहती है स्किन से रिलेटेड, उसको सॉल्व करने के लिए लेमन बहुत ही अच्छा है। और हम इसमें थोड़ा सा गुलाब जल भी ऐड कर देंगे। गुलाब जल हम इसमें इतना ऐड करेंगे कि ये हमारे फेस पे अच्छे से अप्लाई हो जाए, ज़्यादा रनी ना रहे, जिससे हमारे फेस पे ये लग जाए अच्छे से, ये बहे ना। आपको इस तरह से इसे बनाना है। तो देखा आपने हमने कितना इजीली 2 फेस पैक बनाए हैं, जिनके द्वारा आप आपके फेस पे जितना भी डर्ट है और आपको पिंपल्स वगैरह की प्रॉब्लम है तो उसमें भी ये बहुत ही ज़्यादा आपकी हेल्प करेगा। और आपका जो ऑयल है उसे भी कंट्रोल करेगा। ये ऑयली स्किन के वालों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। साथ ही इसे ड्राई स्किन वाले भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल है। इसमें किसी भी तरह की कुछ ऐसा मुझे नहीं लगता जिससे उनकी स्किन पे कुछ प्रॉब्लम आएगी। और जो मैंने आपको ये जो इसमें मैंने ऐड किया है ये सिंपल मुल्तानी मिट्टी है। आई होप आप देख पा रहे होंगे। ये बहुत ही सस्ती रहती है। ये जो मैंने पैक खरीदा ये 10 रुपीज़ का है। इसका जो वेट है वो 125 ग्राम है। तो ये बहुत ही चीप है और काफ़ी सारी इसमें जो है हमें क्वांटिटी मिलती है, तो ये बहुत ही टाइम तक हमारे काम आएगी। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि मुल्तानी मिट्टी को आप एज ए हेयर मास्क भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें आप विटामिन ई के जो कैप्सूल आते हैं उसको ऐड कर सकते हैं, और या फिर आप चाहें तो इसे डायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हैं। ये आपके हेयर के लिए भी बहुत ही अच्छी है। तो आई होप आपको मेरा जो आज का वीडियो है मुल्तानी मिट्टी से रिलेटेड ये पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है सो प्लीज़ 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 हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्लीज़ कमेंट
for me. Okay, bye.